अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा सॉफ्टवेयर सिखाने जा रहा हूँ। अगर आप वो सीख लें तो आप MS वर्ड, नोटपैड, पावर पॉइंट इस तरह के सॉफ्टवेयर्स में 100 वर्ड्स 1 मिनट में लिख सकते हैं। तो दोस्तों, इस सॉफ्टवेयर का नाम टाइपिंग मास्टर प्रो है। तो मैं अब इसे ओपन कर दूँगा। अब इधर मैं लिखूँगा आई एम अ न्यू यूज़र। आगे इधर मैं एक नाम लिख दूँगा। अब मैं इधर एंटर कर दूँगा। आगे स्टार्ट कोर्स पे क्लिक करूँगा। आगे दोबारा स्टार्ट कोर्स। आगे हमारा लेसन नंबर 1 है दी होम रो। तो ये हमारा पहला जो है पॉइंट वो हम सीखेंगे। तो इधर है टच टाइपिंग बेसिस। तो इसके अंदर टोटल 12 लेसन्स है। तो हम आज मैं आपको लेसन नंबर 1 का सिखाऊंगा। तो अगर आप इसको सीख जाएं तो आप आगे भी लेसन्स खुद कर सकेंगे। तो ये सबसे पहला पॉइंट किया टच टाइपिंग बेसिक्स। इस पर मैं क्लिक करूँगा। आगे ये सारा वही सिखा रहे हैं, इस पर हम नेक्स्ट ही कर देंगे। नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। सीखने वाली जो असल चीज़ है वो मैं आपको सिखाऊंगा। आगे इस पर ओके। आगे ये पॉइंट 2 आ गया है न्यू कीज होम रो। तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो इधर से हमारा काम स्टार्ट होता है। तो अब इधर है इन दिस लेसन यू विल लर्न दी होम रो ASDF एंड JKL सेमीकोलन। तो अब हम स्पेस पे क्लिक करेंगे। तो अब हमने क्या करना है, अपनी जो लेफ़्ट फिंगर्स है ना, जो लास्ट फिंगर है उसका हमने A पे रखना है, उससे अगली S, उससे अगली D, उससे अगली F, और जो थंब होगा ना हमारा उसको हमने रखना है स्पेस बार पे। और लेफ़्ट जो फिंगर्स होंगी ना हमारी उनको हमने रखना है थंब को भी स्पेस बार पे, इस वाली को J पे, इसको K पे, इसको L पे और इसको सेमीकोलन पे। तो अब मैं स्पेस बार पे क्लिक करूँगा रख के। तो इसी तरह आपने ये भी रख देनी है। आगे स्पेस, आगे स्पेस, आगे स्पेस। तो अब हमने A पे क्लिक करना है, आगे S पे। तो दोस्तों, ये जो होगी ना ये आपको बता रहे होंगे कि आपने किस फिंगर के पॉइंट पे क्लिक करना है, लेटर पे क्लिक करना है। तो D, F, J, K, L, सेमीकोलन। अब स्पेस पे क्लिक किया, स्पेस। तो इधर दोस्तों मैं हम सबसे पहले 90% ईजी पे करेंगे सिलेक्ट। आगे स्पेस पे दोबारा क्लिक कर देंगे। अब हमने पहले A S S D D और साथ ही आपको बताते भी जाएंगे कि आपने कौन सी फिंगर के लेटर पे क्लिक करना है, F F, और साथ ये भी बताएंगे कितनी बार करना है। तो दोस्तों, ये मैं कर ही जा रहा हूँ। ये 5 मिनट का हमें मिला है तो हम नहीं करते जाते हैं।
दोस्तों ये अलग अलग से हमें दे रहे हैं, तो हमने अलग अलग से ही करना है, अलग अलग तरीके से करना है। तो दोस्तों ये मेरा होने वाला है। तो दोस्तों ये हो चुका है। अब हमने क्या करना है, अब हमने क्या करना है कि आगे, अब इन पे नहीं करना, मैं आगे नेक्स्ट पे हमने क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पे आ गया। तो दोस्तों मेरी जो स्पीड आई है वो है 24 WPM, मतलब ये ग्रॉस स्पीड आपको दिखा रहा है और नेट स्पीड में भी। और मेरी एक्यूरेसी 99% आई है दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों ये बता रहे हैं कि आपने कितने पे किया था, 90% पे जो हमने उधर सेलेक्ट किया था। तो दोस्तों एक्यूरेसी से मतलब क्या होता है, ये बताता है कि आपकी कितनी परसेंटेज है, कि गलतियाँ आपकी कितनी आई हैं। तो मेरी गलतियाँ जो आई हैं वो इधर मुझे बताई जाएंगी, डिफ़िकल्ट कीज इन दिस एक्सरसाइज। तो मतलब मेरी एक J, S और A, इनमें गलतियाँ आई हैं मेरी, बाकी मेरा सारा ठीक है। और ये इधर टाइम यूज, कितना टाइम यूज़ किया और कितना टाइम सेव किया मैंने, 0.58 मिनट्स मैंने सेव्ड की है, और 4 मिनट्स और 2 सेकंड्स में मैंने ये किया टाइम, ये कंप्लीट किया। तो दोस्तों ये 24 WPM स्पीड आ चुकी है। और दोस्तों आगे हम ओके पे क्लिक करेंगे और आगे हम इसकी सेटिंग्स में जाएंगे। तो इधर मैं आपको समझा दूँ दोस्तों, स्पीड लिमिट में यूनिट में आपने WPM करना है, KPM नहीं करना। तो KPM का मतलब होता है की स्ट्रोक्स पर मिनट और वर्ड्स पर मिनट। तो ये आपको सिर्फ की स्ट्रोक्स बताएगा और ये वर्ड्स बताएगा आपने कितने लिखे। तो आपने वर्ड्स वाला पे ही करना है, वरना ये आपको फिर वर्ड्स में जो होती है वो 40 WPM अच्छी स्पीड होती है, जबकि इधर आपको अगर आप आहिस्ता भी करेंगे तो आपको इधर 40-50 मिल जाती है। तो आपने WPM पे करना है। और आगे आपने साउंड इसकी ऑन रखनी है और मैक्सिमाइज्ड विंडो रखनी है। और इधर आपने कीबोर्ड डिफ़ॉल्ट इंग्लिश US का लेना है, इधर ये वाला नहीं लेना है। तो दोस्तों आगे मैं आपको एक टाइपिंग टेस्ट करके दिखाऊंगा, 2 मिनट का टाइपिंग टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों इधर मैं करूँगा DNA रिसर्च, इधर आप अपनी मर्ज़ी का कर सकते हैं सिलेक्ट, और इधर हम ड्यूरेशन करेंगे। तो इधर मैं आपको 2 मिनट्स का करके दिखाऊंगा और इधर हम स्टार्ट टेस्ट करेंगे।
दोस्तों ये हो चुका है। अब हमने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों मेरी इधर 27 WPM स्पीड आई है, क्रॉस स्पीड, और मेरी एक्यूरेसी 100% आई है। तो इधर आपको ये डिफ़िकल्ट कीज़, मतलब जिसमें आपको मुश्किल लगी है कीज़, तो वो है एक ये फुल स्टॉप और एक E एंड J। तो दोस्तों आगे हमने अगर अपना रिज़ल्ट प्रिंट करना है तो हम इधर व्यू एंड प्रिंट पे क्लिक करेंगे। तो मैं इस पर कर देता हूँ क्लिक। तो इधर ये आ जाएगा टाइपिंग टेस्ट पास और फेल, ये दोनों आपको बताएंगे कि आप पास हैं या फेल हैं। तो इधर ये टेस्ट नेम आ जाएगा, डेट आ जाएगी, टेस्ट रिज़ल्ट आ जाएगा, ये सारा आ जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल टू गेट मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस। अल्लाह हाफिज़।